Hello and welcome to Republic Haryana. I am Bhaskar Mukherjee and today the latest headlines are like this. As the nationwide chakka jam has been started, the Delhi police and Haryana Punjab police is all geared up to deal with any untoward situation. The police of National Capital Region, Haryana and Punjab all geared up to deal with any untoward situation for 3 hours. Despite the agitation, farmer assured that the chakka jam would not be implemented in Uttar Pradesh, Uttarakhand and Delhi. As a precautionary measure, the Delhi police installed nakas after the farmer protest turned violent. Meanwhile, the protesting farmers are geared up for 3 hours chakka jam and have marked more than 50 spots in Hisar, Sirsa, Jind and Bhiwani districts, which will be blocked. Looking into the condition, the police also beefed up security and made all arrangements to divert traffic in the region. The district administration has designated duty magistrates to ensure law and order. State president of the Kisan Sabha, Phool Singh Shokan, said that there would be a complete jam for 3 hours on all toll plaza and other designated spots. Farmers said that they will block traffic at 20 points in Bhiwani and Charki Dadri districts. The farmers, however, said emergency and essential services such as fire brigade and ambulance would not be stopped anywhere. 28 duty magistrates and 1500 police jawans to deal with any untoward situation in Karnal. आज हमने जगह जगह जो जितने भी कट हैं उन पर सिपाही खड़े कर रखे हैं, नाके लगा रखे हैं, सुरक्षा के पूरे इंतजाम हैं और जाम को लेकर हम फरीदाबाद पुलिस बिल्कुल अलर्ट है और सुचारू रूप से सारा ट्रैफिक चलेगा, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं। जिस तरह से किसानों ने कहा था कि आज के दिन जो है चक्का जाम करेंगे, तो यहाँ पर जो बल्लमगढ़ में किस तरह की व्यवस्था करी गई है पुलिस प्रशासन की ओर से, कैसे आम दिनों की तरह सारी व्यवस्थाएं चलेंगी? नहीं, जैसे आम दिनों चलती हैं वैसी व्यवस्थाएं चलेंगी, किसी प्रकार की कोई भी चक्का जाम नहीं होने देंगे। अच्छा, और बिल्कुल बिल्कुल आम जनता को किसी प्रकार की कोई आम दोरफत में बाधा नहीं आएगी। ऊपर से क्या ऑर्डर आए थे जो? नहीं, अलर्ट रहना है और नाके वाके लगा के अपने रूटीन करनी है, किसी प्रकार की कोई भी शरारती तत्व आए तो उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। A Kisan Mahapanchayat on Friday has honored a senior leader of Indian National Lok Dal, Abhay Chautala, with the Kisan Kesari Samman. Notably, MLA from Allahabad, Abhay Chautala, has resigned from the assembly in support of the farmer protest. While addressing the Mahapanchayat, Abhay Chautala has told the farmers that there is no post bigger for him than the farmers. Also said that he will back in the assembly with the blessings of everyone in the by-elections. The Mahapanchayat was organized at Nathusari Chopta village in Sirsa. केवल और केवल इस देश को बचाने में अगर कोई सबसे ज्यादा मेहनत कर रहा था, हम अखबार में पढ़ते थे, टीवी में देखते थे, सोशल मीडिया पे खबरें आती थी, क्या देश की आर्थिक स्थिति लगातार कमजोर होती जा रही है, कारखाने बंद हैं, अंबानी और अडानी की हालात भी इस किस्म के हो गए थे कि पता नहीं आने वाले समय में तुम्हें और कौन कौन सी दिक्कत और कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा। साथियों, जब देश की आर्थिक स्थिति कमजोर हो गई थी, तो इस देश को आर्थिक रूप से अगर मजबूत, कोरोना की महामारी में किसी ने सबसे ज्यादा देश को मजबूत किया तो उसका नाम केवल किसान था। किसान ने कोरोना की परवाह किए बिना दिन रात खेत में जाकर के काम करके ना केवल देश को आर्थिक रूप से मजबूत बनाया, बल्कि इस कोरोना की महामारी से उस लड़ाई को जीतने का काम भी किसान ने किया। हमारे देश में जब आर्थिक रूप से देश को मजबूत किसान कर रहा था, देश का प्रधानमंत्री कैसे देश का किसान कमजोर हो उसके लिए 3 अध्यादेश लेकर के आया। लेकिन ये पहली दफा है कि कोई अधिवेशन नहीं बुलाया गया, किसी राजनीतिक पार्टी के साथ कोई चर्चा नहीं की गई, किसी किसान संगठन को देश के प्रधानमंत्री ने बुला करके पूछा नहीं। अपने तौर पे बड़े बड़े पूंजीपति जो है, जो बड़े इंडस्ट्रिस्ट है, जिनको कॉर्पोरेट घराने कहा जाता है, उनके जो सीईओ थे उनको बुलाया, उनको बुला करके उनसे बातचीत करके ड्राफ्ट तैयार कर लिया, एक बिल तैयार करवा लिया। उस कानून को लोग
लोकसभा में पेश करके उस बिल को, उस अध्यादेश को ला करके सरकार की मजबूरी हो जाती है उन बिलों को पास करवाने। फार्मर लीडर राकेश टिकैत विल विजिट एट कितनाला टोल प्लाजा इन चरखी दादरी टुमारो। टिकैत अलोंग विद गुरनाम सिंह चरूनी एंड अदर लीडर्स वुड पार्टिसिपेट इन अ महापंचायत। सोमबीर सागवान गेव दिस इंफॉर्मेशन हु इज प्रधान ऑफ सागवान खाप एंड इंडिपेंडेंट एमएलए फ्रॉम चरखी दादरी। जैसे कल उखाड़े गए हैं उनके तो पार्ट कर ले जाएंगे कि तो बिल काट कर जाएंगे दिल्ली। इसका क्या मतलब है? इसका क्या मतलब है? हमारे गांव वाले समझे सारी बात। बिल निकालने का क्या मतलब है? शहर वालों को भी समझा दिए टिकट साहब। और बस समझ लो क्वेश्चन का अगर पर्सन का हल दे दिया मैं पर पर्सन का हल ढूंढो तो हम तो कोई नहीं बताया कि निकालने का मतलब क्या होता है। राकेश जी ढूंढो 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 कार मांग रहे हो सब बैकग्राउंड दिया। राकेश जी ठीक बिल निकालने का मतलब क्या है वो आप ढूंढो भाई। इसको अच्छा नकल करोगे आपने कहा ना आंदोलन छोड़ेंगे ना सरकार को छोड़ेंगे तो कैसे छोड़ देंगे सरकार से तो बात करेंगे। अच्छा फसलों के फैसले किसान करेगा और आंदोलन के फैसले पंच करेगा। जवानों के पिताओं को बुलाने का बात कर रहे हैं आप आंदोलन को तेज करने की बात कर रहे हैं। नहीं मैं तो उनको कहा कि जिसके बच्चे फौज में है आंदोलन वो दिन दूर नहीं है कि जिसके बच्चे उसका बाप उसका भाई यहाँ पे है उनको नोटिस देना चाहिए। जवान को नोटिस अगली खाप पंचायत कहाँ होने जा रही है? वो नहीं खाप पंचायत भी ठीक है भाई। सर आगे इनको लंबी बताएं कि कल की अरे कल की अच्छा आज बता दी सारी कल कौन आओगे ठीक है बाबरी मस्जिद का जिक्र किया मैंने कह रहा ठीक है जी अब यार होता है हमने जिक्र किया अयोध्या का कि वहां नोटिस के थोड़ा सा एक जवाब। दैट्स ऑल फॉर टुडे। प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब रिपब्लिक हरियाणा। नमस्कार।